तो फ्रेंड्स ये लग गई है दोस्तों, और आपके सामने ये कुछ ऐसा दिखा रहा है दोस्तों। बहुत मस्त लाइट है दोस्तों, जो ऑर्डर पेज है मैंने इसको दे दी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना और इस प्रकार लगा लेना। अगर लगाना पहले से आता था तो थैंक यू, बढ़िया है आपके लिए। और जिसको लगाना वीडियो तो देख लेना दोस्तों, इस प्रकार लगा लेना। और